मुन्ना का एग्जाम होता है पर मुन्ना टीवी देख रहा होता है। तभी पापा उसे पढ़ने के लिए बोलते हैं और पापा टीवी बंद कर देते हैं। यह देखकर मुन्ना काफी गुस्सा हो जाता है और अपने कमरे में जाकर सो जाता है। तभी सवेरा हो जाता है और नन्ही बिल्ली एग्जाम देने स्कूल चली जाती है। एग्जाम्स शुरू हो जाता है पर नन्ही बिल्ली को कुछ समझ नहीं आ रहा होता है। जैसे तैसे करके नन्ही बिल्ली एग्जाम्स देकर घर आ जाती है और फिर से टीवी देखने लग जाती है। तभी मुन्ना के टीचर का फोन आता है और टीचर पापा से बताते हैं कि मुन्ना फेल हो गया है। यह सुनकर पापा मुन्ना को बहुत डांटते हैं। तभी मुन्ना कहता है, अ सिंगल सीट ऑफ पेपर कैन नॉट डिसाइड माई फ्यूचर। यह सुनकर पापा कुछ ऐसा करते हैं जिस देखने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। पापा मुन्ना को स्विमिंग पूल में फेंक देते हैं।